मुरादाबाद के कलेक्ट्रेट परिसर में मुशायरा ग्राउंड में सिविल डिफेंस मुरादाबाद स्थापना की 56वीं वर्षगांठ के अवसर पर एक मॉक ड्रिल का आयोजन कराया गया, जिसकी अध्यक्षता राकेश कुमार सिंह, जिला अधिकारी मुरादाबाद ने की। कार्यक्रम संयोजक के रूप में नजमुल इस्लाम अनीता प्रताप का विशेष योगदान रहा। मॉक ड्रिल का मुख्य उद्देश्य सिर्फ महानगर की आवाम को जागरूक करना है कि आपदा में आई समस्या से कैसे निपटा जाए। इस अवसर पर तनवीर बारी, अशोक गुप्ता, वसीम अंसारी, पूनम गुप्ता, साधना बिश्नोई, अशोक गुप्ता, तुषार अग्रवाल, विचित्र शर्मा, मनोहर लाल चंद्र, प्रकाश गुप्ता, मनीष जैन सहित भारी संख्या में सिविल डिफेंस के पदाधिकारी व कार्यकर्ता मौजूद थे। देखिए, आज ये रिहर्सल चल रही है और एक डेमो होगा जो कि कलेक्ट्रेट सभागार के बाहर मुशायरा ग्राउंड पर किया जा रहा है सिविल डिफेंस द्वारा। ये हमारा जो वार्षिकोत्सव होता है सिविल डिफेंस का 6 दिसंबर हमारा एनुअल डे है, हर साल की तरह मनाया जाता है। उसी की ये साप्ताहिक कड़ी है और ये कई दिन से हमारे कार्यक्रम चल रहे हैं, जिसमें एक ट्रेनिंग का एक पार्ट है जो हम बच्चों को ट्रेन कर रहे हैं, जिसमें स्कूल के स्टूडेंट्स भी हैं, स्कूलों के, कॉलेजेस के, और इसके अलावा जो सिविल डिफेंस में भर्ती होने के इच्छुक व्यक्ति हैं वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और काफ़ी दिनों की मुशक्क़त मेहनत के बाद जो हमने तैयार किया है उनको, तो वो अपनी क्षमता को यहाँ प्रदर्शित करेंगे। ठीक, धन्यवाद।